तो हाँ, वो है मिस्टर बीस्ट, एक बड़ी अमेरिकी यूट्यूबर। अगर आप इनके वीडियो देखते होगे तो आपको पता होगा कि ये अपने वीडियोस में साउंड इफेक्ट्स का बहुत ज्यादा यूज करते हैं। इंडियन यूट्यूबर्स भी अपने वीडियोस में साउंड इफेक्ट्स का यूज करते हैं, इसलिए आज मैं आपको देने वाला हूँ 500 प्लस साउंड इफेक्ट्स, वो भी बिल्कुल फ्री ऑन एफ कॉस्ट में। सिंपली आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके गूगल ड्राइव वाली लिंक को ओपन कर देना है, 10 फाइल को डाउनलोड कर लेना है, फिर ज़िप आर्काइवर खोल लेना, फिर डाउनलोडेड फाइल को ढूंढ लेना। आपको ये वाली फाइल मिलेगी, ये फाइल को एक्सट्रैक्ट कर देना, देन आपको ये फोल्डर मिल जाएगा। इस फाइल में 525 साउंड इफेक्ट्स हैं। फ्री रिसोर्सेज के लिए सब्सक्राइब करें। बाय।